गुड मॉर्निंग गरुड़ताल। आप देख सकते हैं अभी हम लोग इस वक्त गरुड़ताल में हैं और हम लोगों की चल रही है फ़ोटोग्राफी और एकदम बिल्कुल शानदार सा व्यू। और अभी हम लोग खींच रहे हैं ग्रेटर येलो नैप और सामने में रोड पे ब्लू व्हिस्लिंग थ्रस भी आ चुका है। तो बहुत ही अच्छा व्यू के साथ सुबह आज की मॉर्निंग की शुरुआत। और तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद। ऐसी नई नई वीडियो लेके आपके साथ